हेलो फ्रेंड्स, भोपाली मुसाफिर के इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम लोग बिल्कुल एक यूनिक अचार डालने वाले हैं जो कि है बेबी कॉर्न का। आपने इस एक्सोटिक वेजिटेबल की बहुत सारी डिशेस खाई होंगी, लेकिन ये देसी स्टाइल अचार नहीं खाया होगा, जो कि इतना आसान है कि बिल्कुल 5 मिनट में बन जाता है। चलिए देखते हैं कैसे बनता है ये अचार। तो फ्रेंड्स, इसके इंग्रेडिएंट्स में जो जो चीज़ें हमको चाहिए उसमें से सबसे पहले तो है बेबी कॉर्न, जो कि अराउंड हमने 250 ग्राम के करीब ले लिया है। इसको हमने अच्छे से पानी से धो के और इसका पानी सुखा के आप चाहे जैसे भी इसको शेप में काटना चाहे काट सकते हैं। उसके अलावा हमने ले लिया है राई दाल, जो कि अराउंड 3 चम्मच लिया है। अगर आपके पास राई दाल नहीं है तो आप लोग सरसों को पीस के भी यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा हमने लिया है ये सौंफ, जो कि 2 चम्मच है। उसका पाउडर है ये सौंफ का, जो अचार में पड़ने वाला सौंफ होता है। उसके अलावा हमको चाहिए 1 चम्मच के करीब ये हल्दी, ये नमक, ये तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप लोग डाल सकते हैं। हींग चाहिए अराउंड 1 चुटकी भर बिल्कुल। ये विनेगर चाहिए हमको 1 चम्मच के करीब। ये कलौंजी जिसको बोलते हैं, ये हमको चाहिए अराउंड 1 चम्मच के करीब है ये भी। और ये मेथी है जो कि हमने थोड़ा सा पीस के रख लिया है, ये भी हमारा 1/4 टेबल स्पून के करीब जाएगा। और कलर के लिए थोड़ा सा हमने कश्मीरी लाल मिर्च ले रखा है, जो कि 1 चम्मच के करीब है। और उसके अलावा चाहिए हमको ये 1 कटोरी सरसों तेल, जो कि बिल्कुल गर्म करके पड़ेगा। चलिए इन इंग्रेडिएंट्स के साथ स्टार्ट करते हैं बनाना। तो फ्रेंड्स, जो हमारा सबसे पहला स्टेप है उसमें हम लोगों ने जो सरसों का तेल लिया था उसको अच्छे से हम लोग गर्म कर लेंगे। और जैसे ही ये अच्छा गर्म हो जाए तो बस हम ये गैस ऑफ कर देंगे और उसके बाद अब हम लोग अचार बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये तेल हमारा एकदम अच्छे से गर्म हो चुका है। चलिए अब इसमें हम लोग चीज़ें डालना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो मैं ले रही हूँ ये राई दाल, इसको अराउंड 3 चम्मच के करीब हमको डालना है। यही इसका मेजर मसाला है। गरम तेल में इसलिए डाल रहे हैं कि चीज़ें जो हैं ये थोड़ी थोड़ी पक जाएंगी। उसके बाद में डाल रही हूँ मैं ये 2 चम्मच के करीब सौंफ, बिल्कुल उसका अच्छे से पाउडर बना हुआ है। 1 चम्मच के करीब डालना है हमको हल्दी। उसके अलावा हमको बिल्कुल 1/4 टीस्पून लेना है ये मेथी दाना, ये भी हमने थोड़ा सा पीस के रखा हुआ है। उसके अलावा ये कलौंजी है, जिसको आप लोग 1 चम्मच के करीब ले सकते हैं। थोड़ी सी हींग, ये कश्मीरी मिर्च पाउडर है, लाल मिर्च भी डाल सकते हैं लेकिन कश्मीरी मिर्च का कलर अच्छा आता है। ये भी अराउंड 1 चम्मच के करीब डाल रही हूँ। उसके अलावा नमक तो मैं पहले बेबी कॉर्न के बाद डाल दूंगी। अब सबसे पहले हम लोग ये बेबी कॉर्न इसमें मिला लेते हैं। अच्छे से इसको एक बार मिक्स कर लेंगे। तेल हमने थोड़ा सा ज़्यादा ही रखा है, इसकी लाइफ अच्छी हो जाती है और तेल ऊपर रहेगा तो ये ख़राब भी नहीं होगा जल्दी। ये देखिए इसमें कितना अच्छा कलर आ गया है। अब हम इसमें जो 2 चीज़ें बच गई हैं वो भी डाल लेते हैं। नमक तो आप अपने अकॉर्डिंग ही डाल सकते हैं। मैं अराउंड ये 1.5 चम्मच के करीब डाल रही हूँ नमक। और विनेगर अभी हम लोग एकदम एंड में डालेंगे। अच्छे से इसको एक बार मिक्स कर लेते हैं। फ्रेंड्स, अभी मिक्सचर हमारा अच्छे से मिल भी चुका और थोड़ा ठंडा भी हो चुका है, तो अब हम लोग इसमें ये विनेगर मिला देंगे। ये आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं जितना खट्टा करना है। वैसे मैं अराउंड ये छोटी चम्मच है तो मैंने 1 चम्मच के करीब विनेगर डाला है। इससे अच्छा सा एक खट्टापन भी आएगा और ये एक प्रिजर्वेटिव की तरह भी काम करता है। बस अब इसको एक फाइनल मिक्स दे देते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारा बेबी कॉर्न का अचार बिल्कुल बनके तैयार है। बस अब इसको हम लोग 1 हफ्ते स्टोर करके रखेंगे। उसके बाद ये रेडी टू ईट है। इसको आप लोग कितने भी लंबे टाइम तक रख सकते हैं। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। हैव अ नाइस डे।